गाइस बैक टू माय व्लॉग। तो मुझे हो रहा है बुखार और खांसी, तो मैं डॉक्टर के गया था, मुझे दवाई मिली थी बहुत कड़वी कड़वी। तो देखो मैं आईने में आ रहा हूँ व्लॉगिंग करते हुए विद सेल्फी स्टिक के साथ। तो फिर अभी मैं बताऊँ रिमोट इसके अंदर ही तो रखा है, क्योंकि ये बताऊँ जब व्लॉग बंद करना हो तो ऐसे कर दो बस, पर मैंने करा नहीं, बस ऐसे कर दिया बस। फिर उस चीज़ के लिए ही हुआ है, उस चीज़ के लिए स्टॉप हो जाती वरना फिर। तो मैं अभी बैठा हूँ, देखो चद्दर पड़ी है उसमें घुस रहा हूँ, पता नहीं क्यों। देखो मैं चद्दर में हूँ कि मुझे हो रहा है बुखार तेज का, जैसे मैंने पहले बताया था। मैं अभी लेट के व्लॉगिंग कर रहा हूँ, देखो कितने स्मूथ भी आ रही है और स्मूथ व्लॉग आ रहा है लेट के, वो भी कल का व्लॉग में बहुत सेल्फी स्टिक ली, पर आज के व्लॉग में नहीं मिलेगी। मेरी एक वीडियो डिलीट हो गई थी, जिसके लिए 66 वीडियोस फिर से हो गई। तो मैं अभी लेट आऊँगा आराम से। वो पीछे मैंने टीवी बनाया था, आपको दिखाया नहीं था मैंने, और एक और मस्त चीज़ बनाई थी, बहुत मस्त चीज़, सैमसंग का न्यू फ़ोन Z Fold 7। ये रहा Z Fold 7। मैं इसको खोल के दिखा दूँगा आपको, देखो खोल के दिखा दिया आपको। तो फिर आप भी बताऊँ, थोड़ा सा कैमरा हिलने वाला है क्योंकि मैं खोलने वाला हूँ अपने सेल्फी स्टिक के वो क्या बोलते हैं खड़े करने वाला पंख, वो मैंने खोल दिए। थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा, अब सही है, अब सही है, थोड़ा सा सही है, गिर सब तभी है पर गिरे नहीं। ये आप Z Fold 7, मैं इसको अब खोल के दिखाऊंगा आपको। चलो मैंने उल्टा कर दिया, देखो गाइस बड़ा हो गया स्क्रीन। और एक और चीज़ है, अभी लेकर आता हूँ मेरा आईफोन, आपको मैंने दिखाया नहीं था। देखो अब मेरा रियलमी का टीवी, ये रहा मेरा रियलमी का टीवी, फोल्डेड टीवी है, देखो फोल्ड हो गया। अब देखो क्या हो गया, अब टीवी मिल गया। इसका रिमोट कहाँ गया, मैंने बनाया था इसका रिमोट, ये रहा गई इसका रिमोट, बहुत अच्छा है। मैंने टीवी के पूरे कॉपीज कर लिए, जब जाके बनाए पूरा टीवी। तो मैं अब इसको पीछे रख देता हूँ, आपको व्लॉग में दिख रहा भी होगा वो, क्योंकि मैंने उसको पीछे ही रख रखा है। तो फिर बताऊँ मैंने कैसे कर रखा है, मैंने उसके पंख खोल दिए उस चीज़ के लिए, ये हिल नहीं रहा, तो मैं चद्दर ओढ़ के आराम से ऐसे हो सकता हूँ। तो ये चद्दर ओढ़ने की ट्रिक सेल्फी स्टिक अमेज़ॉन से मिलती है ऐसी वाली, तो मैंने बटन वाली मंगाई है। मैं इसको वो निकाल लेता हूँ बटन, गाइस इसका बटन निकाल लिया है, ये वाला, ये मैंने यहाँ पर लगा रखा था, मैंने इसको हटा लिया क्योंकि मुझे व्लॉग एंड करना हो, दूर से ही कर देगा। तो फिर अभी इस वीडियो को सब्सक्राइब करना और लाइक करना, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर 14 है, जिसने भी सब्सक्राइब करा है थैंक यू। क्योंकि इन सब्सक्राइबर्स के लिए किसी ने नहीं बोला था, एक तो पापा जी ने करा, एक बब्बा जी ने, एक दूसरा बब्बा जी ने करा था, और 200 से हम चाचा ने कर दिए थे। तो कितना हुआ टोटल, एक पापा जी और बब्बा जी, फिर एक और बब्बा जी, 3 और फिर 2, 5 तो घर के ही करे, और सारे तो भाई इतने सारे हो चुके हैं, इतने सारे सब्सक्राइबर हैं ना मेरे। मैं इसको वैसे वाला बना दिया जैसे बड़े यूट्यूबर्स का फोन आ जाने, पूरे टीवी को कॉपी कर दिया, जब जाके बना ये पूरा टीवी जो आपको पीछे दिखा है, वो जब भी जाके बना, रात को काम करना पड़ा इस पे, रात को बनाना पड़ा इसे, इसका रिमोट रह गया था तो मैंने रात को बनाया था। वो बताऊँ 6 बजे उठा था मैं, बताऊँ क्यों, मुझे बुखार हो गया था, खांसी हो रही थी, उस चीज़ के लिए
मम्मी को खांसी लग रही थी, उस चीज़ के लिए मम्मी ने मुझे 6 बजे उठाया और फिर उसके बाद इतना लंबा सफ़र हो गया ना। हम 12 बजे निकले और मैं घड़ी में देख रहा हूँ भाई, 1 घंटा तो ऐसे ही हो गया। 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा, 4 घंटा, 4 घंटे हम बाहर रहे। बोल मत, 4 घंटे में आगे रहा तो फिर अभी हनी सिंह, यहाँ पे हनी सिंह का गाना सुनूंगा मैं, कोई कनेक्टर नहीं है। बताऊँ जो एक है ना, कहाँ गया भाई, कहाँ गया गाइस, पता नहीं कहाँ हो गया है रिमोट इसका, मैंने कहाँ ही दिया है, ढूंढ रहा हूँ मैं। इसको पूरा हटाना पड़ेगा लगता है, पूरी चादर हटानी पड़ेगी जब मिलेगा। पूरी चादर हटा दी, जब भी मिला भाई। ये क्या छुपा था, ये क्या बोला है, मेरा बटन खो गया। बहुत बड़ी दिक्कत हो चुकी है अब, पता नहीं कहाँ है रिमोट मेरा, पता नहीं गाइस मेरा रिमोट कहाँ खो गया। ये वाला फोन और मेरा वो कहाँ गया, मैंने अपने सूट पे ध्यान दे दिया पूरा तो खो गया। बहुत बड़ा इससे कनेक्ट हो गया हुआ है गाइस, अब मैं क्या करूँ, कहीं बैठ के देखूँ, बटन दबेगा कहीं पर होगा, मैं पूरा सफाई करके देखता हूँ। चलो गाइस, तो मैंने ये तो हटा दिया, फोन हटाया, अब ये हटाओ Z Fold 7, अब ये भी हटा दो, बड़ा वाला कार्डबोर्ड भी और छोटा वाला भी, और ये भी हटा दो, ये भी हटा दो, चाबी भी हटा दो, आईफोन भी हटा दूँ तो मिला ही नहीं होता, कहाँ गया भाई, बहुत बड़ा हो गया है, बहुत गंदा हो गया मेरे साथ, नहीं पता नहीं कहाँ खो गया। पापा जी क्या व्लॉग बना रहा है, फोन दे मेरा। बाबा जी इसका ये खो गया, पता नहीं खो गया, पता नहीं कहाँ पर गाइस, मैं ढूंढ रहा हूँ, मिल ही नहीं रहा। नहीं इसमें भी नहीं, गाइस पता नहीं कहाँ गया। ये सेल्फी स्टिक का बटन, इस पे ही सब कुछ डिपेंड था, तो वो भी चला गया। मैं कहीं बैठ के देखूं इसके नीचे, नहीं गाइस मिल रही नहीं। मैंने पूरे शूट पे ध्यान नहीं दिया, पूरे ब्लॉग पे ध्यान नहीं दिया, फिर ये कितना गंदा हुआ मेरे साथ। नहीं मेरा भाई मिल गया भैया, रहो भाई, गाइस मिल गया, गाइस मिल गया, देखो गाइस देखो ये मिल गया, गाइस मिल गया, मुझे बड़ी मुश्किल से बना, मैंने ऐसे इस पे करा जब मिला ये, तो ये आप ऐसे करके दिखना, कभी आपकी भी खुले, तो फिर अभी बताऊंगा इस, अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स वॉचिंग, बाय। थैंक्स वॉचिंग, बाय।